पेटीएम और फोन पे जल्द ला सकती है ये सर्विस। बिना यूपीआई पिन होगा पेमेंट, ये होगी लिमिट। पेटीएम और फोन पे जल्द ही यूपीआई लाइट सर्विस लॉन्च कर सकती है। इससे यूजर बिना यूपीआई पिन के भी पेमेंट कर सकते हैं। इस सर्विस को अभी तक थर्ड पार्टी ऐप में इंटीग्रेट नहीं किया गया था। अब ऐसा करने वाला पेटीएम पहला ऐप बन सकता है। इसके बाद फोन पे भी इस सर्विस को लॉन्च कर सकता है। डिजिटल पेमेंट ऐप का इस्तेमाल काफी तेजी से बढ़ा है। लोग पेटीएम और फोन पे का इस्तेमाल यूपीआई पेमेंट करने में करते हैं। अब दोनों ही कंपनी एक नए फीचर पे काम कर रही है। इससे बिना यूपीआई पिन का इस्तेमाल किए ट्रांजैक्शन पूरा किया जा सकता है। ये फीचर इंस्टेंट पेमेंट करने में काफी काम आएगा। हालांकि ट्रांजैक्शन की लिमिट 200 रुपए तक ही हो सकती है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दोनों ही कंपनियां यूपीआई लाइट को इंटीग्रेट करने के एडवांस स्टेज में है। इसको लेकर द इकोनॉमिक टाइम ने सोर्स के हवाले से रिपोर्ट किया है। पेटीएम पहले ला सकता है सर्विस। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पहले पेटीएम अपने ऐप के लिए यूपीआई लाइट सर्विस को एक महीने के अंदर जारी करेगी। इसके बाद फोन पे भी इस सर्विस को पेश करेगा। अगर ऐसा होता है तो यूपीआई लाइट सर्विस जारी करने वाला पेटीएम पहला थर्ड पार्टी ऐप बन जाएगा। छोटे ट्रांजैक्शन में मिलेगा फायदा। इसके अलावा रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि फिनटेक कंपनी सिलाइस भी यूपीआई लाइट सर्विस को अपने प्लेटफॉर्म पर जारी करने के लिए काम कर रही है। इससे यंग कस्टमर छोटे अमाउंट का ट्रांजैक्शन पूरा कर सकते हैं। आपको बता दें कि यूपीआई लाइट सर्विस को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले साल लॉन्च किया था। इससे यूजर बिना इंटरनेट या यूपीआई पिन ऑथेंटिकेशन के भी कम वैल्यू वाले अमाउंट को ट्रांसफर कर सकते हैं। 200 रुपए तक का पेमेंट वॉलेट के जरिए ऑथराइज किया गया है। एनपीसीआई ने पिछले साल मार्च में कहा था कि टोटल यूपीआई ट्रांजैक्शन का लगभग 50% 200 रुपए या उससे कम का होता है। थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म में इसके इंटीग्रेट से ऐसे ट्रांजैक्शन काफी आसान हो जाएंगे। इसको लेकर दोनों ही कंपनियों की ओर से कुछ नहीं कहा गया। गाइज, पेटीएम और फोन पे से जुड़ी जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। और ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।